बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू केस मम्मी का किचन। आज बनाने जा रही हूँ मैं अदरक का मुरब्बा। क्योंकि मैं बनाई थी, मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, इस वास्ते मैं आप लोगों को भी बना के बता रही हूँ। मैं ये अदरक का मुरब्बा है। ये देखिए, अदरक ले लेना 1 पाव किलो। देखिए, अच्छा मिक्सी में पीस लेना। उसमें छिलके धो के डाल के ज़ीरा भी डाल दी 1 चमचा। ज़ीरा डाल के सब पीस लेना। देखिए, पीस के निकाली मैं। 1 कटोरा शक्कर ले ली मैं। देखिए, इसमें पैन में चढ़ा के शक्कर डाल दी। एक आधी कटोरी पानी डालना, बहुत कम। 1 कटोरा शक्कर है तो एक आधा कटोरा पानी डालना। देखिए, पानी डाल दे के अच्छा मिक्स कर लेना। ऐसा पूरा शीरा अच्छा बने सर का मिक्स करना, उसको अच्छा पकाना उसको। देखिए, इसमें डालने की भी देखना शीरा बन गया नहीं बन गया। ऐसा आ गया तो ऐसा अपने को बॉल्स के जैसा बना रहा तो घट तो होगा सर का शीरा। उसमें अदरक डालना। अदरक का शीरा अच्छा पके बाद वो देख के फिर अदरक डालना अपना। अदरक डाल के अच्छा मिक्स करके हिलाना। देखिए, ये बहुत ही अच्छा सर्दी खांसी ज़ुकाम जो जॉइंट पेन्स के लिए बहुत ही मुफीद है ये चीज़। ये देखिए, आप लोग बनाइए घर में। अब बचपन में तो बाहर से लेके टिकिया लेके खाते थे 5 रुपए में 10 रुपए में ऐसा। अब घर में ही बनाइए आप लोग। देखिए, अच्छा शीरे को अच्छा पकने देना। देखिए, बहुत ही अच्छी है। आप लोग बच्चों को खिलाइए, आप लोग खाइए। सर्दी के दिनों में खांसी बलगम सीने में सब साफ़ होता है। हाज़मा को भी बहुत अच्छा है ये। देखिए, ये उल्टा एक प्लेट लेके उसको ऑयल लगा के उसके ऊपर डाल देना। ऐसा अच्छा पके बाद जल्दी डालना, नहीं तो वो पाउडर हो जाता। अच्छा सॉफ्ट करना, ज़रा ऐसा स्क्वायर करके सॉफ्ट कर लेना उसके ऊपर। अगर चाहे तो आप लोग बेलन से भी सॉफ्ट कर सकते हैं उसको। मैं ऐसी कर रही हूँ। देखिए, उसको थोड़ा ऐसा लाइनिंग थोड़ा ठंडा हुए बाद लाइनिंग ये करना, कट कर लेना। देखिए, मैं कट कर रही हूँ। देखिए, कितना अच्छा ये अदरक का मुरब्बा तैयार हो गया। देखिए, आप लोग बहुत अच्छा है, बहुत ही मुफीद है। मेरे वास्ते बना ली थी मैं। मेरे को भी 4 दिन से खांसी बुखार। सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए।